आज मेरी जिंदगी में अगर वो अंधेरा दिया है तो कल उजाला भी लाएगा। अगर मेरी जिंदगी में कोई आजमाइश मौला ने रखी है तो वो बेहतर जानता है, क्योंकि मैं उसका बंदा हूं, वो मुझे परेशान नहीं करना चाहता। और कुरान में रब ताला फरमाता है, तुम्हारा रब बंदों पर हरगिज जुल्म नहीं करता। वो तुमसे इतना प्यार करता है, इतनी मोहब्बत करता है। अगर मौला तबारक व तआला तुमसे मोहब्बत न करता तो ये सारी आसाइशें देकर, आराम देकर दुनिया में रखता क्यों?